हेलो गाइस, ये देखिए, ये 44 किलो इंजन का चेम्बर फटा हुआ है। तो ये न्यू चेम्बर है, आप देख सकते हो। और ये पुराना चेम्बर है, जैसे बॉडी कहते हैं। ये देखिए, ये यहाँ फट चुका है, निशान हो चुका है। ये देखिए, इसके कारण इंजन रनिंग के वक्त बंद हो चुका है। तो अब ये नहीं चलेगा, इसलिए न्यू चेम्बर जो है फिटिंग हो रहा है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों, इसी तरह वीडियो पाने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा।